कब तक मुझसे माफी मांगते रहेंगे? कब तक झूठ बोल बोल कर मुझे बचाते रहेंगे? मेरे कारण आपको दुख के सिवा और कुछ नहीं मिलने वाला। जगह बदलने से शायद किस्मत बदल जाए। पालनपुर हिल स्टेशन पे हमारी कोठी है। पालनपुर? जहाँ मैंने पहली बार आपको देखा था। जहाँ मैंने पहली बार कुछ सुना था। क्या? तुम्हारी बांसुरी की आवाज। मैं इतने करीब से आपको आवाज दे रहा, फिर भी मेरी आवाज आपके दिल तक नहीं पहुंचती। बांसुरी की आवाज पहुंच गई। आप वहाँ दस्तक दे रहे हैं जहाँ कोई नहीं रहता। इंतजार का फल मीठा होता है, जब फल सामने हो तो इंतजार कितना मुश्किल होता है। इंतजार का फैसला आपका था, मेरा फैसला आप जानते हैं। हमें डर है कहीं हमारा सब्र टूट न जाए।